A good morning, a very good morning to all of you here. Myself Vijay Singh, and we are discussing chapter 15, some natural phenomena. And in this chapter, we have discussed most of the portion. We have discussed what is earthquake and why the earthquake happens or why the earthquake occurs. We have seen that the sudden shaking or the tremors created on the earth's surface, these are known as earthquake. And the reason behind this earthquake is basically the disturbance which is created under the earth due to the motion of the tectonic plates, due to the colliding or the rubbing of the tectonic plates, that the disturbance carries out to the surface of the earth, and that result in the formation of the earthquake, or that result in the occurring of the earthquake. We have also seen that there are some particular zones which are very prone to the earthquake, like in India, Kashmir is very prone to earthquake. Why some areas are very prone to earthquake? Because those areas are situated on the boundaries of the tectonic plates. Since boundaries of tectonic plates are very weak due to the continuous motion, continuous rubbing and collision, and that's why those areas are very prone to the earthquake. And those areas are also known as seismic zones or faulty zones, because those are the area which, if you are living in that particular area, then you have to be very attentive. Your construction, your residence, jo aapka ghar hai, jo aapka home hai, wo bhi is tarah se construct kiya jana chahiye ki it must be quake safe, hai na? Wo jo earthquake kar aaye to usme jada usko problem na ho, hai na? ज्यादा जो है कंस्ट्रक्शन में हम सीमेंट और ब्रिक्स एंड स्टोन्स का ज्यादा यूज नहीं कर सकते हैं. ऐसे पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स का यूज करना पड़ेगा जो जनरली उन पर्टिकुलर एरियाज में यूज होते हैं. ठीक है, हमने कुछ पोर्शन ये देख लिया था. सम ऑफ द पोर्शन ऑफ दिस अर्थक्वेक टॉपिक इज लेफ्ट. वी विल ट्राई टू डिस्कस दिस टॉपिक एंड विल ट्राई टू एंड दिस टॉपिक today only. So all of you see, Bina, the power of the earthquake or the magnitude of the earthquake is measured on a scale. That scale is known as Richter scale. ठीक है ना, जैसे कि आपके जो स्केल होती है उसमें भी कुछ डिस्टेंस को मेजर करने के लिए स्केल होती है, लेंथ को मेजर करने के लिए स्केल होती है, 5 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर, है ना, इसमें इंचेस भी होते हैं. उसी तरह से एक और स्केल होती है, वो स्केल क्या करती है, that measures the magnitude of the earthquake. कि earthquake कितना destructive था या फिर कितना power है earthquake का, उसको measure करने के लिए scale use करते हैं. That was given by Richter. There was given by Richter. That's why this scale is known as Richter scale. What is the function? It calculate or it measures the power of the earthquake or the magnitude of the earthquake is expressed on the Richter scale. ऐसे अर्थक्वेक जो बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्टिव होते हैं, जैसा कि हमारे भुज में स्ट्राइक किया था, या फिर कश्मीर में 2004-5 के आसपास कश्मीर में जो अर्थक्वेक आया था, जो भुज में 2001 में जिस भूकंप ने या फिर अर्थक्वेक ने स्ट्राइक किया था, दोस अर्थक्वेक वर वेरी वेरी डिस्ट्रक्टिव, बहुत ही ज्यादा डिस्ट्रक्टिव थे. मैनी ऑफ द लाइव्स वर लॉस्ट, मैनी ऑफ द एनिमल्स डाइड, मैनी ऑफ द प्रॉपर्टीज वर लॉस्ट, है ना. सो दोस destructive earthquake generally comes in the category they are measured in on the Richter scale above 7 or above 7. If the magnitude of the earthquake has been measured 7 or above 7 on the Richter scale, that means that earthquake is very very destructive. आप न्यूज में सुनना कभी या फिर अखबार में पढ़ना कभी, अगर आप अर्थक्वेक के बारे में पढ़ेंगे तो वहां पे हमेशा लिखा हुआ रहता है कि इतने रिक्टर स्केल पर इतनी मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक ने स्ट्राइक किया. अगर अर्थक्वेक 7 जो है रिक्टर स्केल पे जो मैग्नीट्यूड है 7 या 7 से ज्यादा का है, देन इट इज वेरी वेरी डिस्ट्रक्टिव. इवन जो हमारे भुज और कश्मीर में आया था, डेट अर्थक्वेक magnitude was more than 7.5 से भी ज्यादा था. ठीक है, तो generally earthquake तो आते रहते हैं. हमने कल भी discuss किया था कि earthquake are just due to the disturbance under the ground, है ना, under the earth surface disturbance होता है, earthquake आ जाता है. earthquakes are very very frequent. बहुत कम magnitude के earthquake तो अभी भी आ रहे होंगे, लेकिन हमें महसूस नहीं हो रहे, we cannot feel them. अभी भी अर्थ के कई ऐसे रीजन होंगे जहां पे अर्थक्वेक स्ट्राइक कर रहे होंगे, बट द मैग्नीट्यूड ऑफ दोज अर्थक्वेक इज वेरी वेरी लेस.
वेरी वेरी लेस, 1 to 1.2 1.3 इतने मैग्नीट्यूड के अर्थक्वेक है ना। आपने न्यूज में सुना होगा कि दिल्ली में जो है अर्थक्वेक आया और जो है थोड़ी सी जो है बिल्डिंग ने शेक क्लिक किया, लेकिन किसी जान माल की हानि नहीं हुई है ना, वो डेथ या प्रॉपर्टी की लॉस नहीं हुआ। तो जो जनरली वैसे अर्थक्वेक बहुत फ्रीक्वेंट होते हैं, लेकिन कभी कभी ये बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्टिव भी हो सकते हैं। समटाइम दे कैन बी वेरी डिस्ट्रक्टिव। इफ द मैग्नीट्यूड ऑफ द अर्थक्वेक इज 7 और मोर देन 7, देन इट इज वेरी वेरी डिस्ट्रक्टिव। ओके डियर, ठीक है, इसके आगे चलते हैं बेटा। ऑल ऑफ यू सी, देयर इज अ डिवाइस गिवन इन 15 point figure 15.13। ऑल ऑफ यू सी, अ सिस्मोग्राफ इज गिवन, अ सिस्मोग्राफ इज गिवन। नाउ व्हाट इज सिस्मोग्राफ, हाउ इट वर्क्स ना, जैसे ईसीजी आपने देखा होगा ना, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, ईसीजी जो हम करते हैं, दैट मेजर्स द हार्ट बीट, है ना, दैट मेजर्स द हार्ट बीट ऑन अ पेपर, और पेपर के ऊपर जो हमारी जो हार्ट बीट होती है, जैसे आपने देखा होगा ना ईसीजी में, आपने जरूर देखा होगा कि ईसीजी मेजर्स द हार्ट बीट, लाइक हार्ट बीट इज मूविंग लाइक दिस, समटाइम द बीट ऑफ द वाइब्रेशन ऑफ द हार्ट इज मोर, समटाइम द वाइब्रेशन ऑफ द अर्थ इज लेस, दिस टाइप ऑफ मेजरमेंट इज डन बाय द ईसीजी मशीन, है ना, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जो बनाते हैं डेट मशीन के द्वारा हम जो है हार्ट की वाइब्रेशन को कैलकुलेट करते हैं। सिमिलरली जो अर्थ में जब अर्थक्वेक आता है तो उसकी वाइब्रेशन को जो है कैलकुलेट करने के लिए जो डिवाइस यूज करते हैं, डेट डिवाइस इज नोन एज सिस्मोग्राफ, डेट डिवाइस इज नोन एज सिस्मोग्राफ। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? डोंट गेट कंफ्यूज बिटवीन द रिक्टर स्केल एंड सिस्मोग्राफ, both are different thing. Richter scale is measuring the magnitude of the earthquake. It is measuring the magnitude of the earthquake. Earthquake कितने magnitude का है, उससे हमें यह अंदाज़ हो जाएगा कितना destruction हुआ होगा, ना कितना destruction उसने earthquake ने किया होगा. But seismograph is measuring the waves which are produced during the vibrations. उसका record करता है. उसके रिकॉर्ड करता है कि कौन से पर्टिकुलर पोर्शंस पे जो है अर्थक्वेक ज्यादा स्ट्राइक किया है, वहां पे जो है उसकी वेव्स का पोर्शन डायग्राम अलग होगा। जैसे हमारी ईसीजी होती है, उस तरह से अर्थक्वेक की वाइब्रेशंस को मेजर करने के लिए क्या यूज करते हैं, सिस्मोग्राफ यूज करते हैं। नाउ व्हाट इज सिस्मोग्राफ, ऑल ऑफ यू कैन सी द फिगर 15.13। इस फिगर में देखो आप, देयर इज अ सपोर्ट, देयर इज अ वन मोर सपोर्ट, ऑल ऑफ यू सी दिस इज अ सपोर्ट गिवन। There is a string on which a pendulum is there. Na pendulum आपने देखा होगा कई सारी clocks में pendulum होता है। जैसे हम इस support को shake करेंगे, जैसे हम support को थोड़ा सा हिलाएंगे, तो pendulum will start moving like this to and fro motion. The pendulum will start oscillating, है ना? What is the motion of the pendulum called? What is the motion of the pendulum called? Motion of the pendulum is known as oscillatory motion. In which it is performing a to and fro motion jo perform kar raha hai usko hum bolte hain jo oscillating motion. Now when the earthquake strikes, jab earthquake strike karta hai to ye pendulum it will start vibrating, it will start moving here and there and the pendulum is also equipped with a pen. Pendulum ke upar humne kya use kiya hai, pen ko use kiya hai. तो पेन जो है इसके ऊपर जो है रोटेटिंग जो ड्रम है, जैसे जैसे रोटेट होगा ये पेज जो है जो पेपर जो इसके ऊपर लगा हुआ है वो आगे चलता जाएगा। जैसे आपने ईसीजी मशीन में देखा होगा, है ना, ईसीजी कैलकुलेट करने के बाद में जो जो भी मेजरमेंट्स होती है वो एज अ पेपर रोल के थ्रू बाहर निकलती है ना, सेम उसी तरीके से यहाँ पे चार्ट पेपर हमने यूज किया है, उसके ऊपर जो है ये वेव्स बनाई जा रही है, एज यू कैन सी, है ना, एज यू कैन सी हियर ऑल्सो यू कैन सी अ रिकॉर्ड ऑफ सिस्मोग्राफ ने एक रिकॉर्ड बनाया, उसको आप देख सकते हैं। जहां पर आपको कम दिख रहे हैं वाइब्रेशंस, जहां डिस्टरबेंस कम दिख रहा है, तो वहां पे मैग्नीट्यूड ऑफ द अर्थक्वेक धीरे हो गया है ना, और यहां पे जहां पे मैग्नीट्यूड ज्यादा दिख रहा है तो यहां पे शिलिंग और अर्थक्वेक का जो मैग्नीट्यूड है, सॉरी अर्थक्वेक की जो वेव्स है बहुत फ्रीक्वेंट रही। ओके, सो दिस इज द सिस्मोग्राफ, है ना, व्हिच कैलकुलेट्स और आई विल से यस विच जो जो ट्रिमर्स जो वेव्स प्रोड्यूस होती है उनको मेजर करता है। इट इज अ इंस्ट्रूमेंट विच मेजर्स द वेव्स, द सिस्मिक वेव्स विच आर प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द अर्थक्वेक। नाउ क्वेश्चन आ जाए कि व्हाट इज सिस्मोग्राफ,
तो आप क्या लिखेंगे, इट इज अ इंस्ट्रूमेंट विच इज यूज टू मेजर द सिस्मिक वेव्स प्रोड्यूस ड्यूरिंग द अर्थक्वेक, अर्थक्वेक के दौरान जो सिस्मिक वेव्स प्रोड्यूस होती है उनको मेजर करता है ये डिवाइस. एंड व्हाट इज रिक्टर स्केल, इट इज अ स्केल विच इज मेजरिंग द मैग्नीट्यूड ऑफ द अर्थक्वेक, अर्थक्वेक कितने मैग्नीट्यूड का है उसको मेजर करता है रिक्टर स्केल. और ये क्या करता है, सिस्मिक जो वेव्स प्रोड्यूस होती है उनको रिकॉर्ड करता है. इट इज अ रिकॉर्डिंग टाइप, जस्ट अ रिकॉर्डर की तरह है. जैसे ECG एक रिकॉर्ड होता है ना, हम एक रिकॉर्ड की तरह रख सकते हैं, है ना, तो हमारे जो हार्ट की वाइब्रेशंस को रिकॉर्ड करता है, सिमिलरली ये जो है वेव्स को रिकॉर्ड करने का फंक्शन करता है. ओके डियर, सो एज यू कैन सी वन मोर फिगर इज देयर, फिगर 15.14, ऑल ऑफ यू सी अ रेड स्पॉट इज गिवन. एज यू कैन सी रेड स्पॉट जो है, रेड स्पॉट बेसिकली क्या है, इट इज एपिसेंटर. एपिसेंटर मींस इट इज द पॉइंट फ्रॉम वेयर द अर्थक्वेक स्टार्टेड. The earthquake originated. Earthquake कहाँ से originate हुआ है? जिस particular tectonic plates की movement के कारण earthquake कहाँ से originate होता है? जिस point से originate होता है, that point is known as epicenter. ठीक है ना? And the waves from the epicenter travels in the circular forms like this. देखो waves किस तरह से travel करती है? Circular form में इस तरह से travel करती है. इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? Seismic waves. इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? Seismic waves. इन सिस्मिक वेव्स का रिकॉर्ड किस पे रखा जाता है? सिस्मोग्राफ पे रखा जाता है. दिस सिस्मिक वेव्स आर रिकॉर्डेड ऑन द सिस्मोग्राफ. ओके स्टूडेंट्स, सो दिस वाज अर्थक्वेक. व्हाट इज द साइंस वी हैव डिस्कस्ड, व्हाट इज अर्थक्वेक एंड हाउ इट इज मेजर्ड. नाउ वन मोर इंपॉर्टेंट पैराग्राफ इज गिवन हियर, ऑल ऑफ यू सी, लेट्स डू द रीडिंग ऑफ दिस येलो बॉक्स. यस, the tremors means the vibrations. The tremors produce waves on the surface of the earth. These are called seismic waves. The waves are recorded by an instrument called the seismograph. The instrument is simply a vibrating rod or a pendulum which starts vibrating when tremors occurs. A pen is attached to the vibrating system. The pen records the seismic waves on a paper which moves under it. By studying these waves, scientists can construct a complete map of the earthquake as shown in figure 15.14. They can also estimate its power to cause the destruction. Okay, so this is the seismograph. And one more paragraph is given here at the end of the page. All of you see, like, देखो जो हम रिक्टर स्केल होती है, रिक्टर स्केल पे वी मेजर द मैग्नीट्यूड ऑफ द अर्थक्वेक, है ना. तो सपोज देयर इज वन अर्थक्वेक हुज मैग्नीट्यूड इज 4 एंड देयर इज वन अर्थक्वेक हुज मैग्नीट्यूड इज 6. आई रिपीट व्हाट आई एम टेलिंग यू, आई हैव अ रिक्टर स्केल लाइक दिस, है ना. आई हैव अ रिक्टर स्केल, देयर इज वन अर्थक्वेक स्ट्राइक एट वन प्लेस ऑफ द अर्थ हुज मैग्नीट्यूड इज 4 ऑन द रिक्टर स्केल. And there is one more earthquake on another region of the earth whose magnitude is around 6. So, is 4 or 6 ka kya matlab hai? Scale jo hai, Richter scale ekdam linear nahi hoti. It is not very linear as it appears. Aisa nahi hai ki jo 6 jo magnitude wala jo earthquake hai, wo 4 magnitude wale earthquake se only 1.5 times jyada hai. Aisa nahi hai. ऐसा नहीं है क्योंकि ये जो स्केल होती है दैट इज नॉट वेरी लीनियर. इट वर्क्स इन द स्क्वायर फॉर्म, है ना. स्क्वायर फॉर्म में थोड़ी कर्व फॉर्म में चलती है और एज अ स्क्वायर इंक्रीज होता है. अगर एक जो अर्थक्वेक है उसका जो मैग्नीट्यूड है 4 है और एक अर्थक्वेक उसका मैग्नीट्यूड 6 है, तो जिस अर्थक्वेक का मैग्नीट्यूड 6 है वो 4 मैग्नीट्यूड वाले अर्थक्वेक से 1000 times क्या होगा, ज्यादा डिस्ट्रक्टिव और ज्यादा जो है वॉयलेंट होगा. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? जैसे अगर हम फिगर 6 को देखेंगे ना और फिगर 4 को देखेंगे, 6 जो है 4 से 1.5 टाइम्स ज्यादा है. दैट इज करेक्ट, दैट इज करेक्ट. बट द स्केल ऑन विच द अर्थक्वेक इज मेजर्ड, इट इज नॉट लीनियर. वो इस तरह से स्केल जो है वो लीनियर नहीं है, वो कर्व्स की फॉर्म में चलती है, वो पावर की फॉर्म में इंक्रीज होती है. पावर की जैसे इंक्रीज होती है, सो जो 6 मैग्नीट्यूड वाला जो अर्थक्वेक है वो 4 मैग्नीट्यूड वाले अर्थक्वेक के कंपैरिजन में 1000 times ज्यादा या उससे भी ज्यादा हो सकता है.
ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है कि जो द द अर्थक्वेक द अर्थक्वेक द रिक्टर स्केल ऑन विच द अर्थक्वेक मैग्नीट्यूड ऑफ द अर्थक्वेक इज मेजर्ड इज नॉट लीनियर, है ना, लीनियर नहीं है, थोड़ा सा जो है उसमें कर्व की फॉर्म में मूव होती है. ओके, नाउ वी हैव कंप्लीटेड मोस्ट ऑफ द पोर्शन ऑफ दिस चैप्टर. नेक्स्ट ऑल ऑफ यू सी, नेक्स्ट इज द हाउ वी कैन प्रोटेक्ट अगेंस्ट अर्थक्वेक्स. दिस इज वेरी फैमिलियर टॉपिक, है ना, वेरी फैमिलियर एंड वेरी प्रैक्टिकल टॉपिक. आई विल से वेरी वेरी प्रैक्टिकल टॉपिक. इफ अर्थक्वेक सडनली स्ट्राइक्स नाउ एट दिस टाइम, एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम व्हेन आई एम टेलिंग यू दैट इफ द अर्थक्वेक स्ट्राइक्स, व्हाट यू कैन डू, ना, व्हाट यू कैन डू टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ, व्हाट यू कैन डू टू प्रोटेक्ट योर फैमिली, हाउ शुड यू बिहेव व्हेन अर्थक्वेक सडनली स्ट्राइक्स. बिकॉज इन द डेफिनेशन ऑफ द अर्थक्वेक, एंड वी ऑल नो दैट अर्थक्वेक इज अ sudden change, you know, it is a sudden vibration, it is sudden shaking of the earth surface. अचानक होना start हो जाता है. तो अचानक अगर आपको earthquake जैसा अगर आपको लगे, तो उस particular time पर आपका क्या action होना चाहिए, क्या mode of action होना चाहिए, how should you behave at particular time, you know, what precautions you can take, you know, what precautions you can take. So all of you see, we know from our earlier pages that earthquake cannot be predicted. We also seen that they can be highly destructive. It is therefore important that we take necessary precautions to protect ourselves all the time. People living in seismic zones where the earthquake are more likely to occur have to be specially prepared. First of all, the building in these zones should be so designed that they can withstand major tremors. Modern building technology can make it possible. Clear? Nothing is very difficult that needs the explanation. हमें जब just जब earthquake आता है तो हमें जो है एक तरह से attentive रहना है. We have to be attentive all the time. And those regions which are the seismic zones or the faulty regions, वहाँ पे जो buildings वगैरह हैं उनका construction special तरीके से किया जाना चाहिए, जो earthquake को resist कर सके, है ना? Earthquake क्या क्या करके resist कर सके. All of you see, it is advisable to make the structure simple so that it is quake safe. आपका जो building का जो structure है कैसा होना चाहिए, simple होना चाहिए और earthquake से safe होना चाहिए. आप क्या क्या कर सकते हैं इसके लिए, what you can do for this? You can consult the qualified architects. In highly seismic area, the use of mud or timber is better than using heavy construction. बहुत ज्यादा जो seismic zone है, बहुत ज्यादा जहां पे बार बार earthquake आते हैं, जैसे कि जापान, Japan is a country which is very prone to the earthquake. वहां पे earthquake बहुत आम है. It is very, very normal earthquake आना वहां. तो वहां पे आप देखोगे तो ज्यादातर जो बिल्डिंग्स वगैरह होती हैं, ज्यादा जो कंस्ट्रक्शंस होते हैं, दोस कंस्ट्रक्शंस आर यूजिंग द टिम्बर और आइदर दे आर यूजिंग द मड. इफ द कंस्ट्रक्शन इज डन इन द विलेजेस, दे कैन यूज द मड आल्सो. इफ द कंस्ट्रक्शन इज डूइंग डन इन द अदर प्लेसेस, तो वी कैन यूज द टिम्बर आल्सो, है ना. सो वी शुड नॉट यूज द वेरी हैवी मटीरियल्स, हैवी कंस्ट्रक्शन मटीरियल्स like stones, है ना, stones जो होते हैं, या फिर बड़े बड़े जो iron के pillars use करते हैं construction में, है ना, तो उनको use नहीं करते हैं, because थोड़ा उनको light रखना होता है, अपने घरों में, जैसे जहाँ जो seismic zone नहीं है, frequently earthquake यहाँ पे नहीं strike करते हैं, तो अपने घरों को हमने जो है simple जो है bricks को, stones को, है ना, और जो है अलग अलग जो है cements का use किया है, काफी काफी heavy materials जो हम use करते हैं ना, वो यूज किया हुआ है. लेंटर यूज करते हैं हमने घरों में, ना, तो इसमें जो प्रॉब्लम नहीं है ना, लेकिन बिकॉज अगर वो काफी हैवी आइटम है, अर्थक्वेक आ गया तो उसके चांसेस रहेंगे गिरने के, और वो गिरने से उससे डेथ वगैरह होना, प्रॉपर्टी का लॉस होना, वो ज्यादा प्रॉब्लमेटिक रहता है ना. दैट्स व्हाई जो सिस्मिक जोन होते हैं वहां पे कंस्ट्रक्शन इस हिसाब से किया जाता है कि ज्यादा लॉस ना हो ना. यस, ऑल ऑफ यू सी, In case of the structure falls, the damage will be not heavy. अगर किसी earthquake आ भी जाए और structure fall out हो भी जाए, तो damage ज्यादा नहीं होगा. Damage थोड़ा सा है, heavy नहीं होगा. Damage ज्यादा नहीं होगा.
Now, it is better if the cupboards and the shelves are fixed on the walls so that they do not fall easily. Be careful where you hang wall clocks, photo frames, water heaters, etc. so that in the event of an earthquake, they do not fall on the people. Since some buildings may catch fire due to an earthquake, it is necessary that all buildings, especially tall buildings, have firefighting equipment in working order. So these are the precautions that we should follow if you are making your construction, making your home at particular seismic zones. If you are making a house, then these instructions should follow. The Central Building Research Institute, Roorkee, has developed know-how to make quake-resistant houses. In the event that an earthquake does strike, take the following steps to protect yourself. If suddenly earthquake comes, then what are the steps that you can follow to protect yourself? So we will quickly have a look at this. All of you see. If you are at home, what are the steps that you can follow? You can take the shelter under a table. First of all, अगर आपके आसपास कोई table है, है ना, table है तो उसके नीचे आप जो है चले जाइए, उसके नीचे shelter ले लीजिए और उस table को strongly पकड़ लीजिए. क्यों? अगर by chance कोई ऊपर से heavy item या heavy जो सामान वगैरह गिरेगा तो आपके head पे नहीं गिरेगा, आपकी body पे नहीं गिरेगा, जिससे आप injury से बच जाएंगे. Stay away from tall and heavy objects. आपको कोशिश करनी है कि अगर आसपास कहीं जा सकें आप, तो आपके आसपास कोई टॉल और हैवी ऑब्जेक्ट्स है तो उनसे थोड़ा सा दूर रहे. बट इफ यू आर इन बेड, डू नॉट गेट अप, प्रोटेक्ट योर हेड विद अ पिलो. ओके, नाउ व्हाट यू कैन डू इफ यू आर आउटडोर्स, व्हाट यू कैन डू, फाइंड अ क्लियर स्पॉट अवे फ्रॉम द बिल्डिंग्स, ट्रीज एंड ओवरहेड पावर लाइन्स. Drop to the ground. What you have to do? You have to drop to the ground and you have to drop at a very clear spot which is far away from the buildings, trees, overhead power lines, etc. Okay. If in case they fall, they should not fall on you. If you are in a car or a bus, do not come out. Ask the driver to drive slowly to a clear spot. Do not come out till the tremors stop. If you are in a car or if you're driving, if you're in a car or a bus, then you can just ask the driver to slowly drive to the clear spot. This is how you can protect yourself during the tremors or during the earthquake. Okay, students. So this is it for today's session. With this topic, we have completed the chapter number 15. I hope you have enjoyed today's session and understood the concept of the chapter in the same way which I have tried to explain. Okay, dear, thank you very much for joining the class.